गुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की फतेह। नौवीं पातशाही श्री गुरु तेग बहादुर जी दे 400 साल प्रकाश पुरब को समर्पित विचार करन दा सुभाग सानू प्राप्त होया है। ये शब्द गुरु ग्रंथ साहिब जी दे विच पन्ना नंबर 726 उत्ते सुभायमान है। चेतना है तो चेत लै जिस दिन में प्राणी, छिन छिन औध बिहात है फूटे कट जियो पानी। रहाओ हर गुण गाए न गावई मुँह रख गया ना, झूठे लालच ला के न मरण पछाना। अजहू कछ बिगड़ियो नहीं जो प्रभ गुण गावे, कोह नानक ते भजन ते निरपे पद पावे। चेतना है तो चेत लै निस दिन में प्राणी। वाहिगुरु प्राणी नू इन्हां शब्दां राही समझाउंदे हन कि ये मनुखा जन्म तेनू वाहेगुरु का सिमरन करन लई प्राप्त होया है। वाहेगुरु बार बार याद करवा रहे हन कि किसे होर जन्म विच ये लहा नहीं खट सकता। अगर तू परमात्मा का सिमरन करना है तो अज जपांगा कल जपांगा करके व्यर्थ समय ना गवा। बल्कि हर रोज जप उस वाहेगुरु का नाम शुकराना करके अपना जीवन सफला कर। छिन छिन औद बिहात है फूटे कट जियो पानी। रहाओ इत्थे टुटे घड़े का उदाहरण द्वारा जीव नू वाहिगुरु समझाते हैं कि पल पल करके तेरी वाहिगुरु द्वारा बख्शी हुई श्वासां दी माला विचों एक एक मड़का करके तेरे श्वास हर रोज घट रहे हैं। वाहिगुरु घड़े का उदाहरण दे के समझा रहे हैं जिस प्रकार टुटे हुए घड़े विचों पानी दी एक एक बूंद रिसके घड़े नू खाली कर देती है, उसी प्रकार तेरा जीवन बिना नाम जपे तो व्यर्थ बीत रहा है। हर गुण काहे न गावई मुँह रख गया ना, झूठे लालच लाग के न मरण पछाना। हे मूरख, वाहिगुरु नाल जेड़ा वादा करके इस दुनिया विच आया सी, हुण तू अपनी ना समझी करके इस वेले नू गवा रहा है। मोह माया दे झूठे रिश्तियां दा लालच करके तू मौत नू पुला दिता है। ये तेरे सच्चे साथी नहीं हन, ये सिर्फ तेनू सच्चा रस्ता पाउण तो भरमा रहे हन। हे प्राणी, इस विच कुछ भी तेरे नाल नहीं जाना, क्योंकि मरना सच है ते जीना झूठ। कछ बिगड़ियो नहीं जो प्रभु गुण गावे, कोह नानक ते भजन ते निरपे पद पावे। ए मनुखा जन्म वाहिगुरु ने जेड़ा तेनू बख्शिया है अजे भी कुछ नहीं बिगड़िया। परमात्मा इत्थे ते सानू सेध दे रहे हन कि भजन बंदगी करके तू इस पवित्र सच्चे सुचे पद की प्राप्ति कर सकता है। सच्चे मार्ग चलदियां उस्तत करे जहान, इस प्रकार तेरे इन्ना गुणा करके तू हमेशा सच्चे सुख की प्राप्ति कर सकता है। भुला चुका दी खिमा साह संगत बख्शन योग है। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। बोले।